बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज जिस मौजू पे हम बात करना चाह रहे हैं वो है नज़ला ज़ुकाम। नज़ला ज़ुकाम बज़ाहिर एक आम सी बीमारी लगती है, लेकिन इसका बर वक्त इलाज ना किया जाए तो ये दायमी नज़ला ज़ुकाम की सूरत अख्तियार कर सकती है। नज़ला ज़ुकाम क्या है? आज की वीडियो का हमारा यही मौजू है कि नज़ला ज़ुकाम क्या है, इसके असबाब क्या है, इसकी वजूहात, इसके अलामात और इसका इलाज। तिब्ब यूनानी में इसका बहुत मौसर इलाज है। इंशाल्लाह उसको हम आपके सामने रखने की कोशिश करते हैं। नाजरीन, जब दिमागी फजलात गलीज रतूबत की सूरत में नाक से बह कर निकले तो इसको हम जुकाम कहेंगे, और अगर यही फजलात हमारे हल्क में या सीने में गिरे तो इसको हम नज़ला कहेंगे। अगर इसके साथ सोजश, जलन, आँखों में सुर्खी की अलामत पाई जाए तो ये नज़ला हार है, और अगर ये अलामतें ना हो तो ये नज़ला भारत यानी सर्दी से नज़ला है। नज़ला ज़ुकाम की जो मेन वजूहत है उसमें ठंडा पानी पीना, सर्दी का लगना और ज़्यादा तर ग़िज़ाओं का इस्तेमाल करना। अगर आप ज़्यादा तर ग़िज़ाएँ खाएंगे या मौसमी असरात, ठंडा पानी, तो उससे आपको नज़ला ज़ुकाम की शिकायत हो सकती है। अब इसकी अलामत बयान करते हैं। तो इसकी जो मेन अलामत है वो नाक से रतूबत बहती है, सर दर्द होता है, माथे की में जकड़न महसूस होती है और तबीयत में बोझलपन आता है। तो बाज़ औक़ात इसके साथ बुखार और खांसी की शिकायत होती है। नज़ला ज़ुकाम का बर वक्त इलाज ना किया जाए तो ये दायमी सूरत अख्तियार कर लेता है, इसको हम कीड़ा कहते हैं। अगर कीड़ा हो जाए तो उससे मुसलसल आपके दिमागी कमज़ोरी वाक़ हो जाती है, जिससे आपके बाल सफ़ेद हो जाते हैं। अब हम नज़ला ज़ुकाम की इलाज की तरफ आते हैं और आपको बताते हैं कि इसका तिब्ब यूनानी में बहुत मुनासिब इलाज क्या है। अगर नज़ला ज़ुकाम की शिकायत हो जाए तो आपको मैं एक बेहतरीन सा जो शानदार बताता हूँ। सिर्फ चंद चीज़ें हैं, वो आप करीबी पंसार स्टोर से लेकर इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह सुबह शाम इस्तेमाल करने से बेहतरीन फ़ायदा होगा। आपने लेना है गुल बनफशा, बरगे गोज़बान, तुख्म ख़त्मी, तुख्म खबाजी, सौंफ, अनाब और मुलट्ठी। ये सारी चीज़ें बराबर वज़न हो, तकरीबन 1-1 तोला ले लें और उसमें 2 गिलास पानी डालें और रात को भिगो के रख दें और सुबह उसको अच्छी तरह उबालें और पुन छान कर उसमें शहद मिलाकर इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह सुबह शाम इस्तेमाल करने से चंद दिन के अंदर आपकी ये मर्ज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। नज़ला और ज़ुकाम होने की सूरत में इलाज से ज़्यादा इसका परहेज़ और एहतियात ज़रूरी है। ठंडा पानी से परहेज़ करें, ठंडी हवा से बचें, सर को ढाँप कर रखें, अपने कानों को ढाँपें और नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें। उम्मीद है कि ये मालूमात आपके बहुत काम आएंगी। अगर आप इसके इस्तेमाल से आपको खतर का फ़ायदा नहीं हो रहा तो आपसे गुजारिश है कि किसी मुस्लिम तबीब जो नेशनल काउंसिल ऑफ तिब से रजिस्टर्ड हो उससे रब्ता करें ताकि आपका मुनासिब इलाज किया जाए। नाज़रीन, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली को इसको शेयर करें।